हेलो दोस्तों, कैसे हैं? हमारे चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज मैं फिर बहुत बेहतरीन टिप्स लेकर के आया हूँ। जैसे किसी को काली खांसी की शिकायत हो गई है, हर दवा करते करते परेशान हो गए, खांसी नहीं ठीक हो रही है, तो उसके लिए क्या करें? उसके लिए करना क्या है? आप लोगों को बहर्रा होता है, सूखा बहर्रा जो है पसारी के यहाँ मिलेगा। सूखे बहर्रे के जो है, जो उसका छिलका होता है, छोटा छोटा 2 टुकड़ा मुँह में डालिए और डाल करके उसको धीरे धीरे चूसिए। दिन में 1-2 बार चूसिए, 2-4 दिन चूसेंगे, आपका कैसा भी खांसी होगा ठीक हो जाएगा। धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट, फॉलो करें।